ये कहानी एक भेड़िए की। एक भेड़िया कई दिनों से भूखा था। वो खुराक की तलाश करते करते थक चुका था, मगर उसे खुराक ना मिली। भूख ने जब उसे अपनी लपेट में ले लिया तो उसने जंगल से निकलकर शहर जाने का फैसला कर लिया। ये सोचकर वो जंगल से निकलकर शहर की तरफ निकल पड़ा। अभी वो शहर से दूर ही था कि उसे रास्ते में एक सेहतमंद कुत्ता मिला। कुत्ते ने भेड़िए को देखकर कहा, खैरियत तो है जंगल से निकलकर शहर जा रहे हो और बहुत कमज़ोर हो गए हो, क्या खाने को कुछ नहीं मिल रहा? भेड़िए ने कुत्ते की बात सुनकर एक सर्द आ भरी, और भूखा क्या बताऊं? मेरी हालत देखकर तो तुम समझ ही गए होगे कि मैं कई दिन से भूखा हूं। खैर मुझे छोड़ो, तुम तो बहुत सेहतमंद नज़र आ रहे हो, लगता है रोज़ाना बहुत उम्दा खाना खाते हो, इसीलिए तो बहुत मोटे ताज़े हो गए हो। कुत्ते ने भेड़िए की बात सुनकर कहा, मेरा मालिक बहुत अच्छा है, मैं उसके घर की रखवाली करता हूँ, इसलिए वह मुझे अच्छा खाना खिलाता है। अगर तुम चाहो तो मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें किसी घर की रखवाली की नौकरी दिलवा दूँगा। काम करने की वजह से तुम्हें भी खूब अच्छा खाना मिलेगा। खाने का सुनकर भेड़िए के मुंह में पानी आ गया, उसकी भूख मजीद चमक उठी। भेड़िया खुश होकर बोला, मुझे मंजूर है, मुझे भी अपने साथ ले चलो, मैं नौकरी कर लूँगा। उसकी भूख मजीद चमक उठी। भेड़िया खुश होकर बोला, मुझे मंजूर है, मुझे भी अपने साथ ले चलो, मैं नौकरी कर लूँगा। कुत्ते ने कहा, ठीक है चलो मेरे साथ। ये कहकर कुत्ते ने भेड़िए को अपने साथ लिया और आबादी की तरफ चल पड़ा। रास्ते में दोनों बातें करते हुए जा रहे थे कि भेड़िए को कुत्ते के गले में एक गोल सा निशान नज़र आया। निशान वाली जगह पर कुछ बाल भी उतरे हुए थे। उसने कुत्ते से पूछा, तुम्हारी गर्दन पर ये निशान क्यों है और बाल भी उतरे हुए हैं? कुत्ते ने कहा, ये निशान उस पट्टे का है जो मेरा मालिक मेरे गले में डाल देता है। यूं मैं दिन भर जंजीर से बंधा रहता हूँ, फिर जब रात होती है तो मेरा मालिक मुझे आज़ाद कर देता है, मैं फिर सारी रात उस घर की रखवाली करता हूँ। कुत्ते की बात सुनकर भेड़िया यकदम रुक गया। कुत्ते ने पूछा, चलते चलते रुक के गए हो, अब तो घर भी बहुत करीब आ गया है। भेड़िए ने जंगल की तरफ रुख करते हुए बोला, भाई मुझे ये काम नहीं करना, ग़ुलामी की ऐशो इशरत से तो आज़ादी की भूख ही अच्छी। ये कहकर भेड़िया जंगल की तरफ भाग पड़ा। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, शुक्रिया।